हाँ दोस्तों, आज बात करने वाले हैं हाइट एंड डिस्टेंस चैप्टर से, ऊंचाई और दूरी। जिस तरह मैंने ट्रेन चैप्टर से जितने भी क्वेश्चन जो एग्जाम में आते हैं मैं उन सभी क्वेश्चन को सॉल्व किया, अब उसी तरह मैं हाइट एंड डिस्टेंस चैप्टर को जितने भी क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में उन सभी क्वेश्चन को सॉल्व करूंगा। तो सबसे पहले हाइट एंड डिस्टेंस को जानने के लिए आपको केवल दो बात याद रखना है। फर्स्ट है एंगल ऑफ एलिवेशन और एंगल ऑफ डिप्रेशन। एंगल ऑफ एलिवेशन मतलब उन्नयन कोण किसे कहते हैं? जब कोई वस्तु नीचे से देखी जाती है तो देखने वाले की आंख से वस्तु को मिलाने वाली रेखा, क्षैतिज रेखा के बीच बना कोण उन्नयन कोण कहलाता है। मतलब नीचे से यदि हम ऊपर की ओर देखते हैं तो हमारे आंख से ऊपर की ओर एंगल ऑफ एलिवेशन बनता है। उसी तरह अवनमन कोण एंगल ऑफ डिप्रेशन, जब कोई वस्तु ऊपर से देखी जाती है तो देखने वाले की आंख से वस्तु को मिलाने वाली रेखा और क्षैतिज रेखा के बीच जो कोण बनता है उसे अवनमन कोण कहते हैं। मतलब ऊपर से जब नीचे की ओर देखते हैं तो एंगल ऑफ डिप्रेशन मतलब अवनमन कोण बनता है। आप जो क्वेश्चन को बनाते थे तो इस तरह बनाते होंगे, साइन कोस टेन ये सब इस्तेमाल करके, लेकिन हमें ये फार्मूला का इस्तेमाल नहीं करना है। हमें एक छोटा सा ट्रिक याद कर लेने का है। बाकी हर क्वेश्चन जो हाइट एंड डिस्टेंस से पूछे जाते हैं एग्जाम में आप बहुत ही कम टाइम में सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं क्या है वो ट्रिक। सबसे पहले आपको जानना होगा, ये है ट्रायंगल। इस एंगल को 90 डिग्री कहते हैं, यहाँ पर है 30 डिग्री, ठीक है। तो ये 90 और ये 30 हो गया 120। अब 120 हो गया तो यहाँ पर है 60, ठीक है। तो हो जाता है 180 डिग्री। त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। तो यहाँ पर हो गया। तो देखिए क्या करना है आपको हमेशा यही याद रखना है कि जब 30 के सामने वाला साइड, इस साइड, ठीक है, आपको मान लेते हैं x दिया हुआ हो, तो आपको कभी भी निकालना हो 60 के सामने वाले साइड का, तो इसमें आपको जो 30 के सामने वाले जो साइड की लेंथ होगी, जो लंबाई होगी, उसे √3 से मल्टीप्लाई कर देने का है, ठीक है। और यदि आपको इस साइड की बात किया जाए तो ये है 90 के सामने वाले साइड की बात किया जाए तो वो 30 का डबल होता, मतलब 30 डिग्री के सामने जो x है उसका डबल, मतलब x है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा 2x। आपको ये ट्रिक को एकदम याद रखना है और ये ट्रिक से आप हर एक क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो जैसे देखते हैं, यहाँ जैसे लिखा हुआ है 30 डिग्री, यहाँ 60 और यहाँ 90, ठीक है। यदि आपको कभी बोला जाए कि कोई खंबे हैं और उस पर सीढ़ी लगा हुआ है तो खंबे का ऊंचाई 10 मीटर है, ठीक है। तो बोला जाए सीढ़ी और ये खंबे की डिस्टेंस को बताइए, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करना है, केवल इसमें 10 लिखा हुआ है सो मल्टीप्लाई कर देना है √3 से, आंसर। मतलब 30 के सामने 10 था और हमें 60 के सामने वाला फाइंड करना था, तो उसमें क्या है √3 से मल्टीप्लाई करते हैं, तो मतलब 10 √3। और यदि इसको ये बोला जाता है कि सीढ़ी का लेंथ को बताइए, तो ये सीढ़ी ये है, तो यहाँ हो जाता क्या 30 का है सामने में 10, तो इसमें हो जाता है उसका डबल, मतलब 20। क्लियर? तो इस तरह आप सॉल्व कर सकते हैं। तो देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन क्या है आज के क्वेश्चन में, ठीक है। ये ट्रिक एकदम याद रखिए, इस ट्रिक से आप हर क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट है, एक समतल मैदान पर बिंदु P से एक टावर के शिखर के एलिवेशन का कोण 30 डिग्री है। यदि टावर की ऊंचाई 100 मीटर है तो बिंदु P की टावर के पैरों से लगभग दूरी होगी। फर्स्ट ऑप्शन, सेकंड ऑप्शन, थर्ड ऑप्शन एंड फोर्थ ऑप्शन। क्या होगा इसका आंसर? तो देखिए इसको कैसे सॉल्व करना है, बस आपको ये याद रखना है, एक समतल मैदान पर बिंदु P से, मतलब यहाँ पर है बिंदु P, ठीक है। टावर के शिखर के एलिवेशन का कोण 30 डिग्री है, यहाँ पर टावर है, ठीक है। P से टावर के जो बीच में एंगल बन रहा है वो 30 डिग्री का बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर टावर की ऊंचाई कितना है 100 मीटर है, ठीक है। तो हमें फाइंड क्या करना है, ये और ये इस पॉइंट का बीच का डिस्टेंस को हमें फाइंड करना है। तो याद रखिए 30 है, तो यहाँ 90 है, यहाँ पर है 60 डिग्री। तो मैंने बताया था 30 डिग्री के सामने 100 मीटर है, तो 60 के सामने क्या होगा, तो इसमें केवल √3 से मल्टीप्लाई करते हैं, जो 30 के सामने वाले साइड के जो लेंथ होते हैं, तो √3 से मल्टीप्लाई कर दिए। लेकिन ऑप्शन में हमारा आंसर नहीं है, तो क्या करते हैं 100 इंटू √3 का वैल्यू 1.73 होता है। क्लियर? पॉइंट हटा दिए, डबल जीरो कैंसिल किए, क्या आया 173 मीटर।
क्या ऑप्शन में है? ऑप्शन बी 173 मीटर है। ठीक है, इस तरह हम सॉल्व कर सकते हैं। एक सीढ़ी ऊर्ध्वाधर दीवार पर टिकी हुई है। एक सीढ़ी है जो ऊर्ध्वाधर दीवार पर टिकी हुई है। जैसे मान लेते हैं यहाँ पर एक दीवार है, इस पर एक सीढ़ी टिकी हुई है। क्लियर है? यहाँ पर है ज़मीन। ठीक है, एक सीढ़ी ऊर्ध्वाधर दीवार पर टिकी हुई है तथा भूमि के साथ 60 डिग्री का कोण बनाता है। भूमि के साथ, भूमि के यहाँ ये और ये सीढ़ी है, इसका बीच में एंगल जो बनता है 60 डिग्री, मतलब एंगल ऑफ एलिवेशन। सीढ़ी का निचला सिरा दीवार से 4.5 मीटर की दूरी पर है। सीढ़ी का निचला सिरा दीवार से 4.5 मीटर की डिस्टेंस पर है। क्लियर? यहाँ पर है सीढ़ी के बीच का डिस्टेंस 4.5 मीटर है, तो हमें फाइंड करना है सीढ़ी की लंबाई। तो याद रखिए यहाँ पर है 60, यहाँ 90, यहाँ पर 30। सीढ़ी का लेंथ कौन सा होगा? ये। ठीक है, तो याद रखिए 30 के सामने दिया है 4.5 और हमें क्या फाइंड करना है? 90 के सामने वाला। वो क्या होता है? डबल होता है 30 के सामने वाले का। तो डबल मतलब 4.5 से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो कितना हो जाएगा? 4.5 का डबल 9, मतलब 9 मीटर सीढ़ी का लेंथ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एक हवाई जहाज के ठीक दाएं और बाएं नदी में दो जहाज के अवनमन कोण 45 और 60 है। यदि हवाई जहाज की ऊंचाई 900 मीटर हो तो दोनों जहाज के बीच की दूरी क्या है? तो ये चारों ऑप्शन में बताइए। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर बात बोला जा रहा है कि एक हवाई जहाज है। ठीक है, एक हवाई जहाज है और वो हवाई जहाज के ठीक दाएं और बाएं नदी में दो जहाज़ों के अवनमन कोण 45 और 60 है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए अवनमन कोण पहले किसको बोलते हैं? याद रखिए, जब कोई एंगल ऊपर से नीचे की ओर बनता है तो उसको अवनमन कोण बोलते हैं। ठीक है, मतलब यहाँ और यहाँ। ठीक है, दो जहाज है और वो दो जहाज के बीच अवनमन कोण 60 और 45 डिग्री का बन रहा है, मतलब ऊपर से नीचे की ओर। ठीक है, ये दोनों पॉइंट में कोई जहाज है और उस जहाज के बीच का डिस्टेंस को हमें फाइंड करना है। तो यहाँ पे देखिए ए और बी पॉइंट पे दो जहाज है, यहाँ हो गया सी पॉइंट। ठीक है, और वो जो जहाज है 900 मीटर की ऊंचाई पर उड़ रहा है। ठीक है, अब यहाँ देखिए जब यहाँ 60 डिग्री है तो एकांतर कोण से 60 डिग्री यहाँ हो जाएगा और सेम यदि यहाँ 45 डिग्री है तो यहाँ भी 45 डिग्री हो जाएगा। ठीक है, और हमें ए से बी तक की दूरी को फाइंड करना है, क्या होगा? ठीक है, तो देखिए दोस्तों, इससे पहले ट्रिक से सॉल्व करते हैं। ठीक, तो देखिए यहाँ पे है 60, यहाँ है 90, तो यहाँ कितना हो जाएगा? 30 डिग्री। क्लियर? और ये यहाँ देखिए 45 डिग्री है और ये 45 डिग्री हो गया 90 और यहाँ पर हो गया 90, मतलब 180 डिग्री। ट्रायंगल का सभी एंगल कितना होता है? सब ऐड करने से 180 डिग्री होता है, तो यहाँ पर हो गया 180 डिग्री। अब हमें यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस को फाइंड करना है। ठीक है, तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको ट्रिक बताते हैं कि किस तरह से ये ट्रिक काम करता है। ठीक है, देखिए पहले 30 डिग्री, 60 डिग्री और 90 डिग्री का ट्रिक जान लेते हैं हम लोग। ठीक है, और उसी साइड 45 डिग्री और 90 डिग्री के ट्रिक को जान लेते हैं। ठीक है, तो देखिए होता क्या है। सबसे पहले आपको यहाँ पर है 30 डिग्री। यदि आपको कोई भी एंगल हो 30 डिग्री और उसके सामने का एंगल, ये 30 डिग्री के सामने वाले साइड आपको मान लेते हैं x दिया हुआ है। ठीक है, तो ये हमें 60 के सामने वाले साइड को फाइंड करना है। तो इस 60 के सामने वाला फाइंड करना है तो 30 के वो √3 से उस साइड को मल्टीप्लाई कर देते हैं। ठीक है, और यदि 90 के साइड को फाइंड करना है, मतलब ये 90 है इसके सामने वाले साइड को, तब 30 डिग्री पे जो है जितने भी वैल्यू उससे डबल कर दिया जाता है, मतलब
x है तो यहाँ हो जाएगा 2 इंटू एक्स मतलब 2x। जैसे 30 डिग्री के सामने वाले मान लेते हैं 10 मीटर है, तो 60 डिग्री के सामने वाले साइड को निकालना है तो हो जाएगा 10√3, और 90 के सामने वाले साइड को निकालना है तो 10 का निकल गया, मतलब 30 डिग्री के सामने 10 है तो उसका डबल, तो यहाँ हो जाएगा 20। आप यदि मान लेते हैं आपको 60 डिग्री के सामने वाला वैल्यू दिया हुआ है, मान लेते हैं 9 दिया हो, तो हमें 30 डिग्री का कैसे फाइंड करना है, तो सेम √3 से डिवाइड कर देंगे, और 90 के सामने वाला फाइंड करना है तो ये 30 जब निकल गया उससे डबल कर दीजिए, तो ये हमें फाइंड हो जाएगा। तो इस तरह सॉल्व कर सकते हैं। वही 45 डिग्री की बात करते हैं, यदि मान लेते हैं 45 डिग्री के सामने वाला साइड में 1 है तो दूसरे 45 डिग्री के साइड वाला भी 1 हो जाएगा, और 90 की बात करते हैं डिग्री के तो इसमें केवल मल्टीप्लाई √2 से कर दिया जाता है। ठीक है, यहाँ जैसे मान लेते हैं 10 मीटर है तो इसके सामने वाला भी 10 मीटर हो जाएगा और इसके सामने 10√2 मीटर हो जाएगा। ठीक है, अब हम इस क्वेश्चन पे आते हैं। ये क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करना है। इस क्वेश्चन में हमें यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस फाइंड करना है, ए से बी पॉइंट के बीच के डिस्टेंस को। क्लियर है? अब देखिए क्या करना है। यहाँ 60 के सामने दिया हुआ है 900 मीटर, ठीक है, और 30 के सामने वाला को साइड को फाइंड करना है यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस, तो क्या हो जाएगा 60 के सामने यदि दिया हुआ है मान लेते हैं 900 मीटर, तो 30 के सामने वाला साइड क्या हो जाएगा 900 डिवाइडेड √3। ठीक है, और हमें यही फाइंड करना है, ये तो फाइंड नहीं करना है, केवल हम लोग इससे मल्टीप्लाई कर दिए। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर 45 है, इसका सामने 900 है, ये 45 के सामने भी क्या हो जाएगा जैसे यहाँ पर वो भी 900 हो जाएगा, तो ये हो गया 900 मीटर। क्लियर है? ये ट्रिक को केवल एक बार जाने का है, फिर उसके बाद हम लोग फिगर बना लेंगे और फट क्वेश्चन को सॉल्व। क्लियर? अब देखिए यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस फाइंड करना था हमें, तो यहाँ पर हो गया 900/√3। ये √3 को हटाना है, तो देखिए हर का परिमेय जानते हैं आप, मल्टीप्लाई कर दिया जाता है ऊपर और नीचे सेम वैल्यू से। यहाँ पे 900 लिख देते हैं, इससे से ऐड करना है, तो देखिए क्या हो जाएगा 900√3, और ये √3 क्या हो जाता है 3 हो जाता है, यहाँ प्लस 900। देखिए 300 बार में कैंसिल हो गया, तो यहाँ हो गया 300√3 प्लस 900, और हमारा जो आंसर है वो रूट में नहीं है, इसी के लिए हमें क्या करना है, इसे चेंज करना है। √3 का वैल्यू 1.732 होता है, लेकिन हम लोग 1.73 तक लिखते हैं, और यहाँ से पॉइंट हटा के 2 जीरो को कैंसिल कर देते हैं, और ये 900 3 को 173 से मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या हो जाता है 519 प्लस 900 इधर का, और इसे ऐड कर लेते हैं तो कितना हो जाता है 1490 मीटर। तो यहाँ ऑप्शन में आ जाएगा 1490 मीटर। क्लियर है? इस तरह हम लोग सॉल्व कर सकते हैं, ऑप्शन ए में आंसर है। तो इस तरह के जितने भी क्वेश्चन आएंगे एग्जाम में कभी भी, तो आप इसे ट्रिक से सॉल्व कर सकते हैं। नदी के तट पर खड़ा एक व्यक्ति विपरीत तट पर स्थित पेड़ के शीर्ष को 60 डिग्री उन्नयन कोण पर देखता है। जब वह तट से 40 मीटर पीछे था तो उन्नयन कोण 30 डिग्री का था, तो पेड़ की ऊंचाई क्या होगी। तो देखिए दोस्तों, ये बात बोला जा रहा है कि एक नदी है और उस नदी के तट पर, एक तट पर कोई लड़का है वो खड़ा है, कोई व्यक्ति है, और दूसरे तट पर एक पेड़ है, और जब वो पेड़ को देखता है उसके शिखर को, तब उसके बीच उन्नयन कोण 60 डिग्री का बनता है। ठीक है, और यहाँ से यहाँ तक बीच में नदी है, यहाँ से वो दूसरे तट पर एक पेड़ है उसे देखता है 60 डिग्री के उन्नयन कोण से। ठीक है, जब वो 40 मीटर पीछे था, ठीक है, तब वही पेड़ को जब वो देख रहा था
तो उसके बीच जो एंगल बन रहा था उन्नयन कोण वो 30 डिग्री का था, जब वो 40 मीटर पीछे था, मतलब यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस। क्लियर है? तो देखिए ए, बी, सी और डी पॉइंट, यहाँ बोला जा रहा है जब वो 30 डिग्री पे देख रहा था एंगल ऑफ एलिवेशन से तो 40 मीटर का था, और जब वो 40 मीटर आगे जाकर जब देखता है उसी पेड़ को तो 60 डिग्री का उन्नयन कोण बनता है उस पेड़ की तरफ। ठीक है, तो बोल रहा है क्वेश्चन में हाइट फाइंड कीजिए उस पेड़ का। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर हम लोग ट्रिक का इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, तो देखिए यहाँ जब 30 से 60 गया तो यहाँ पर 40 मीटर यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस, तो यहाँ से अब डिस्टेंस हो जाएगा उसका हाफ, मतलब 20 मीटर। याद रखिएगा 30 से जब देख रहा था तो यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस 40 मीटर था, जब 60 पे पहुँचा तो उसका यहाँ से इस पॉइंट का बीच का डिस्टेंस हो जाएगा इसका हाफ, मतलब 40 है तो 20, यदि 100 रहता तो 50 हो जाता है। ठीक है, अब देखिए यहाँ 90 है, यहाँ 60 है, तो यहाँ पर हो जाता है 30 डिग्री। क्यों? क्योंकि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। तो अब देखिए जब 60 के सामने वाला फाइंड करना है हमें और 30 के सामने वाले साइड 20 मीटर है, तो क्या करते थे, उसमें √3 से मल्टीप्लाई करते थे। ठीक है, तो यहाँ मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो देखिए यहाँ हो जाता है 20, √3 का वैल्यू क्या होता है 1.732, तो यहाँ पॉइंट हटा देते हैं तो 3 जीरो और ये 0 0 कैंसिल। क्लियर? अब इसे 2 से मल्टीप्लाई करिए तो 2 दूनी 4, 3 दूनी 6, 7 दूनी 14, यहाँ से 1 2 और 1 3, नीचे है 2 जीरो। ठीक है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा 34.64 मीटर वो पेड़ का हाइट है। ठीक है, जो कि ऑप्शन 4 में है। ठीक है, 34.64 मीटर। फर्स्ट क्वेश्चन है, नदी के किनारे एक आदमी खड़ा है, दूसरे किनारे पर ठीक उसके सामने एक वृक्ष है। ठीक है, जिसको शिखर उस स्थान से 60 डिग्री कोण बनाता है। जब वह आदमी पीछे की ओर 16 मीटर हट जाता है तो वृक्ष 45 डिग्री का कोण बनाता है। वृक्ष की ऊंचाई निकाले। यहाँ पे क्वेश्चन बोला जा रहा है कि एक वृक्ष है और यहाँ पर एक दूसरे किनारे पर, नदी के दूसरे किनारे पर एक पॉइंट से वृक्ष के शिखर का उन्नयन कोण जो है ज़मीन के साथ जो एंगल बनता है वो है आपका 60 डिग्री। क्लियर? अब वही वृक्ष के शिखर से जब वो इंसान, वह आदमी 16 मीटर पीछे हट जाता है, मान लेते हैं इस पॉइंट से इस पॉइंट पर आ जाता है, तो उसके साथ जो एंगल बनता है वो 45 डिग्री का एंगल बनता है। ठीक है, तो हमें फाइंड करना है इस वृक्ष का हाइट को, मतलब उस पेड़ का, उस ट्री का हाइट को फाइंड करने का है। क्लियर? तो देखिए मैंने ये क्वेश्चन को लास्ट टाइम सॉल्व किया था, उसमें था यहाँ पे 30 डिग्री। ठीक है, मैं इसके बाद ये वही क्वेश्चन को सॉल्व करूँगा। ठीक है, तो चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को। तो यहाँ पर 45 डिग्री और यहाँ 60 डिग्री है और यहाँ 16 मीटर वो पीछे हटता है, इस पॉइंट से इस पॉइंट पे आता है। तो ठीक है, तो हमें फाइंड करना है इस पॉइंट को, मतलब इस साइड को, हाइट। तो देखिए क्या करना है इस ट्रिक में। ठीक है, तो देखिए इस ट्रिक से यदि इसको सॉल्व किया जाए तो इसका आंसर होगा 60 मीटर है, तो यहाँ पर याद रखेंगे 8 कर देंगे इसका हाफ, और इसी 8 को ऐड करके √3 से मल्टीप्लाई कर देंगे। क्लियर हो गया? अब यहाँ पर है 30 डिग्री, क्यों? 90, 60 और 30, तब तो तीनों त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है, तो यहाँ में 30 होगा, यहाँ 60 है, यहाँ 90 है, तो यहाँ पर आ गया 8 + 8 √3। अब ये 30 के सामने जो साइड के जो वैल्यू होते हैं वो 60 के सामने जब लेके आते हैं तो उसमें √3 से मल्टीप्लाई किया जाता है। ठीक है, ये ट्रिक है, ये मैंने ट्रिक बताया है पहले वाले वीडियो में, आप उसे ज़रूर देख लें। अब देखिए यहाँ 8 को √3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 8 √3 और 8 √3 जब इन दोनों से मल्टीप्लाई हुआ तो 8 × √3 3। क्लियर? अब यहाँ पे हम 8 कॉमन ले सकते हैं, तो यहाँ हो जाता है 8 × √3 + 3 मीटर। ये आपका हाइट फाइंड हो गया। जिनमें क्या है, तो यहाँ पर है भूमि के किसी बिंदु से मीनार की चोटी का उन्नयन कोण 30 डिग्री है। ठीक है,
और मीनार की ओर 30 मीटर जाने पर चोटी का यूनियन कोण 60 डिग्री हो जाता है, तो मीनार की ऊंचाई याद कीजिए। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए एक मीनार है और मीनार के 2 पॉइंट से देखने पर यूनियन कोण 30 to 60 हो जाता है। क्लियर है? तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि मीनार की ओर 30 मीटर जाने पर चोटी का यूनियन कोण 60 डिग्री हो जाता है। इस पॉइंट से देख रहे थे तो 30 डिग्री एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा था, और जब हम 30 मीटर आगे चले गए मान लेते हैं तो उसका एंगल 60 डिग्री एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है तो ध्यान दीजिएगा। 30 से 60 में जा रहा है, तब ये जो 30 मीटर है उसमें से इसका हाफ कर देंगे, सीधा हो गया कितना 50 मीटर। अब देखिए यहाँ 30 है, यहाँ 90, तो हम बताएं 30 के सामने जो साइड में जो वैल्यू होता है वो 60 के सामने यदि फाइंड करना है, हाइट इसमें फाइंड करना है, तो उसमें √3 से मल्टीप्लाई किया जाता है। तो इसमें √3 से मल्टीप्लाई कर दिए तो ये आपका हाइट फाइंड हो गया। हाँ दोस्तों, आज बात करने वाले हाइट एंड डिस्टेंस चैप्टर के ये क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट है और एसएससी सीजीएल में पूछे जाते हैं। तो चलिए देखते हैं ये एग्ज़ाम एसएससी में जो पूछे गए थे हाइट एंड डिस्टेंस चैप्टर के, ये क्वेश्चन जो आज मैं सॉल्व कर रहा हूँ ये एक ही टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करूँगा जो एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए देखते हैं। यहाँ पर है 15 फीट ऊंचा एक खड़ा खंभा कुछ ऊंचाई पर टूट गया है और उसका ऊपरी भाग जो पूरी तरह अलग नहीं हुआ है वो पृथ्वी को 30 डिग्री के कोण पर स्पर्श करता है। खंभा कितनी ऊंचाई पर टूटा है? तो यहाँ देखिए, यहाँ पे हमें बताया जा रहा है कि ये खंभा है वो टूट गया है। मान लेते हैं यहाँ से टूट कर वो ज़मीन को स्पर्श करता है। ठीक है, टूट कर क्या करता है, ज़मीन को स्पर्श करता है और टूटा हुआ जो भाग है 30 डिग्री के एंगल बनाता है। क्लियर? अब देखिए ये तो खंभे का हमें हाइट पता है कितना है, पूरा 15 फीट। ठीक है, 15 फीट पता है, लेकिन हमें ये नहीं पता है कि ये कहाँ से टूटा है, कितनी हाइट से टूट गया है। ठीक है, ये क्वेश्चन में बोला जा रहा है खंभा कितनी ऊंचाई पर टूटा है। तो देखिए क्या करना है हमें इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। आपको देखिए एक छोटा सा ट्रिक है, याद रखना होगा, जो मेरे हर हाइट एंड डिस्टेंस चैप्टर में काम आता है। यहाँ जैसे 30, 60 और 90 डिग्री, ये तीनों को केवल याद रखना है। जैसे मान लेते हैं आपको एग्जांपल के तौर पर आपको 30 डिग्री के सामने है, ठीक है, ये 30 डिग्री के सामने वाला मान लेते हैं x दिया हो, तो आपको 60 डिग्री के सामने वाला फाइंड करना है। मतलब 60 डिग्री मतलब क्या, 30 यहाँ 90 और यहाँ 60 डिग्री हो जाएगा। ठीक है, 30 और 90 120 और 60 180, तो यहाँ 60 डिग्री होगा। क्लियर? तो यदि आपको 60 डिग्री के सामने वाला साइड फाइंड करना है तो आपको केवल 30 के सामने जो वैल्यू है उसे √3 से मल्टीप्लाई करना है। और यदि आपको कभी 60 के सामने दिया हुआ है जो भी वैल्यू रहेगा इसके सामने वाला साइड, तो आपको 30 डिग्री के साइड निकालना है तो उसको √3 से डिवाइड करते हैं। ठीक है, और यदि कभी 90 डिग्री वाले साइड को फाइंड करना हो तो उसमें 30 डिग्री वाले साइड को डबल कर दिया जाता है। मतलब यहाँ x है तो यहाँ 2x हो जाएगा। और मान लेते ये वैल्यू 60 के सामने x दिया था तो 30 के सामने √3 से डिवाइड करते हैं और उसे डबल करना होगा 2x/√3। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए क्या है, यहाँ 30 डिग्री के सामने हमें कुछ फाइंड नहीं है तो हम लोग इसे मान लेते हैं x दिया है। जब 30 डिग्री के सामने x दिया हो तो हमें क्या करना है, यहाँ तो हमें ये फाइंड करना और ये दोनों को ऐड कर देंगे तो हमारा पता चल जाएगा 15 है, लेकिन हमें फाइंड करना है ये x का वैल्यू कितना है। ठीक है, तो यहाँ देखिए 30 डिग्री के सामने x फाइंड कर लिए हम लोग, 30 डिग्री के सामने x फाइंड कर लिए। अब 90 के सामने क्या होता है उसका डबल, मतलब 90 के सामने ये ना हमें साइड को फाइंड करना है, तो ये x है तो ये हो जाएगा 2x। तो हमें पता चल गया 2x ये और ये दोनों को ऐड करने से हमारा कितना है, टोटल हाइट 15 है क्योंकि 15 फीट का है। तो x 3x = 15 और यहाँ देखिए x = 15/3 मतलब 5। x का वैल्यू क्या हो गया 5, मतलब ये 5 फीट से टूट चुका है। क्लियर? हम यही फाइंड करना था, तो यहाँ ऑप्शन में है। ठीक है, तो इस तरह हम क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं हाइट एंड डिस्टेंस के इस टाइप के क्वेश्चन को। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी है इसी तरह का। देखिए, तूफान के कारण टेलीग्राफ का एक खंभा मुड़कर ज़मीन के ऊपर एक बिंदु पर मिल गया है। उसका शिखर उसके पास से 8√3 मीटर की दूरी पर ज़मीन को स्पर्श करता है और 30 डिग्री का कोण बनाता है।
तो खंबे की ऊंचाई क्या है। तो देखिए यहाँ पर क्या है, बोला जा रहा है कि एक खंबा है, मतलब एक टेलीग्राफ है और टेलीग्राफ का एक खंबा है और वो टूट गया है, और टूटने के बाद वो ज़मीन को जो स्पर्श करता है उसका 30 डिग्री का एंगल तो बनाता है, ठीक है। लेकिन यहाँ इस पॉइंट और इस पॉइंट से, मतलब ये इसका खंबे का फुट और यहाँ जहाँ पे वो टच कर रहा है उसका हाइट, जो शिखर था उसका, वो दोनों का डिस्टेंस दिया गया है हमें 8√3 मीटर। तो हमें फाइंड करना है खंबे का ऊंचाई कितना है। तो देखिए यहाँ 30 है या 90, यहाँ पर है कितना 60, और हम बताए थे यदि 30 के वैल्यू जो हमें फाइंड करना रहता है तो 60 के सामने क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं। लेकिन जब 60 के सामने वैल्यू दिया गया है तो 30 के सामने जब वैल्यू फाइंड करते हैं तो क्या किया जाता है, √3 से डिवाइड। फिर से 30 डिग्री है, 60 डिग्री है और 90 डिग्री है। हम बताए थे यदि कभी 60 के सामने जो वैल्यू दिया है और आपको 30 के सामने वाले साइड को फाइंड करना है तो 60 के सामने वाले साइड का √3 से डिवाइड कर दिया जाता है। तो यहाँ में देखिए हमें 30 के सामने वाला फाइंड करना है, क्योंकि ये तो खंबा यहाँ से मुड़ गया है और यहाँ भी है, तो मतलब इसको और इसको ऐड करना पड़ेगा। तो यहाँ 30 के सामने कितना है, हो जाएगा 60 के सामने 8√3 है, तो 30 के सामने को क्या करना पड़ेगा, √3 से डिवाइड करना पड़ेगा। √3 कैंसिल हो गया, क्या बचा 8। अभी 8 यहाँ पर पता चल गया, 30 के सामने वाला जो वैल्यू 8 है तो 90 के सामने जब फाइंड किया जाता है तो क्या किया जाता है, उसको डबल, मतलब ये इसका डबल हो जाएगा 8 दूनी 16। और हमें खंबे का ऊंचाई ज्ञात करना है, तो यहाँ पर 16 और यहाँ पर 8, 16 और 8 को जोड़ दिए तो हो जाता है 24। जब हमें 24 निकल गया, 24 मीटर ऊंचा खंबा है। तो इस तरह के क्वेश्चन जितने भी एग्जाम में आते हैं आप उसको आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा दोस्तों, मुझे ज़रूर कमेंट करें और कमेंट में बताएं कि आपको इस टाइप के और भी क्वेश्चन सीखना है तो मैं हाइट एंड डिस्टेंस के चैप्टर को अलग क्वेश्चन को आप सॉल्व करूँगा इसी तरह। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों, बाय बाय एंड टेक केयर।